गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं क्रिश। गाइस, अगर आप पीसी बिल्ड करना चाहते हो तो बिल्कुल राइट वीडियो आपके लिए है। गाइस, मैं बता दूं, कंपोनेंट्स जितने भी होते हैं पीसी बिल्ड करने के लिए उस सभी की लिस्ट मैंने एक तैयार कर रखी है, जिसकी पीडीएफ फॉर्मेट में आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चेक ज़रूर करना ना। देखो, पीसी बिल्ड करना तो हर इंसान का एक सपना होता है, ठीक है, लेकिन ये हलवा तो है नहीं कि तुरंत हो जाएगा। टाइम लगते हैं, पैसे भी लगते हैं, और भाई कुछ कुछ ऐसे कंपोनेंट्स होते हैं ना जिसकी प्राइस देख के तो छोड़ दो, मैं नहीं कर रहा पीसी बिल्ड ऐसा वाला सीन आता है। नहीं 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 नहीं, पर गाइज आपको पता होना चाहिए, ऐसे कंपोनेंट्स होते हैं, कुछ कुछ ऐसे कंपोनेंट्स होते हैं जिसके ऊपर जितना आप खर्च करोगे उतना बढ़िया आएगा, लेकिन कुछ कुछ ऐसे कंपोनेंट्स होते हैं जिनके ऊपर आप पैसा बचा सकते हो। मतलब अगर उसमें पैसा बचा लिया तो भाई प्रोसेसर पे खर्च कर सकते हो ना, मतलब उस पर खर्च करो, समझे। तो जाहिर सी बात है, हर इंसान चाहता है कि हम एक बजट फ्रेंडली पीसी बिल्ड करें जो सबसे मस्त भी हो, है ना। तो इस वीडियो में मैं ऐसे ही 3 कंपोनेंट्स आपके लिए लेकर आया हूँ एंटेक की तरफ से, जो आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। तो मैं इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अनबॉक्सिंग की तरफ।
कंपोनेंट्स की अनबॉक्सिंग करी है। पहला आता है एंटेक की तरफ से NX292 कैबिनेट, ब्लैक कलर में है, ARGB के साथ आता है। पहले आगे ना प्री इंस्टॉल्ड फैंस है 3 और एक पीछे भी है। आगे जो दूसरा प्रोडक्ट है वो है ये CPU कूलर फैन, और तीसरा प्रोडक्ट है CSK 650 वोल्ट का पावर सप्लाई यूनिट। तो इन तीनों प्रोडक्ट्स मतलब इन तीनों कंपोनेंट्स को मिलाकर क्या हमारा पीसी बिल्ड हो गया? नहीं हुआ गाइस। हमें तो यहाँ पे 20+ कंपोनेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, जिसमें मदरबोर्ड, रैम एंड मेनी मोर आते हैं। तो ये सभी की ना अनबॉक्सिंग वीडियो आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो में जरूर मिलने वाली है। तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को जरूर लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेट कर लेना है, जिससे हमारी फ्यूचर वीडियोस आपसे मिस ना हो। और हम आपको बता देते हैं कि हम एक पीसी बिल्ड कर रहे हैं, बजट फ्रेंडली पीसी बिल्ड, जो हर कोई बिल्ड कर सकता है, क्योंकि जाहिर सी बात है पैसे थोड़े कम होते हैं ना, तो पीसी बिल्ड अच्छा मिले हम ये सोचते हैं, लेकिन ये नहीं देखते कि पैसे कहाँ खर्च करना है। तो ये सभी आइटम्स जो है ना एंटेक की तरफ से बहुत ही अच्छे आइटम्स हैं। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को इतना ही रखना चाहूँगा। कोई भी डाउट होता है जरूर कमेंट कीजिए, और इन जो भी प्रोडक्ट्स मैंने इस वीडियो में दिखाए हैं इनकी लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप इजीली वहाँ से चेक कर सकते हैं, परचेस करना चाहें तो परचेस भी कर सकते हैं। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को इतना ही रखता हूँ। मिलता हूँ आपसे नई वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, बाय बाय।